हेलो दोस्तों, नमस्कार। देख सकते हैं मेरे पास एक स्प्लेंडर आया हुआ है। इसमें होता क्या है, सेल्फ जब भी हम मारते हैं तो कट कट करके आवाज़ आता है, हमारा गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। तो उसके लिए क्या करना है, चलिए पूरा प्रोसेस करके दिखाते हैं। अगर आपको इस तरह का समस्या हो, कोई भी गाड़ी हो, तो उसके साथ देख रहे हैं इस साइड से हम मैग्नेट पल्ला खोल लिए और इसका जो सेल्फ चेन होता है उसको छोड़ाना पड़ता है। तो अभी हम मैग्नेट उग्नेट को नहीं खोलने वाले हैं, सेल्फ उस साइड से खोले हैं। थोड़ा सा सेल्फ को पीछे से ऊपर उठाए हैं और ये हमारा चैन आराम से इसमें से निकल जाएगा। देखिए हमारा चैन निकल गया है। अब इसको हम पूरा प्रोसेस करके दिखाएंगे। देखिए इसका तार होता है 2 फेज़ का, एक माइनस एक प्लस। इसमें 3 स्क्रू लगा हुआ रहता है। पहले हम बारी बारी करके तीनों स्क्रू को खोल लेंगे। उसके बाद अंदर में देखते हैं क्या ये बनने लायक है कि नहीं। ये तो मुझे खोलने के बाद ही पता चलेगा। जब भी सेल्फ दबाते हैं और कट कट करके आवाज़ आता है तो ये बात का क्लियर होता है कि हमारा वायरिंग सही है और बैटरी भी सही है। तो जो भी प्रॉब्लम है वो सेल्फ के अंदर ही है। तो इतना तो पता चल गया हुआ है। अब सेल्फ को खोल के देखते हैं अंदर में क्या ये बनने लायक है या इसका जो आर्मेचर है ये डैमेज हो चुका है। आर्मेचर जब ख़राब हो जाता है तो ये बनता नहीं है, ये चेंज करना पड़ता है। तो देख रहे हैं खोले हैं, इसमें 2 मैग्नेट होता है और मैग्नेट भी सही है अपने जगह पर, किसी तरह का परेशानी नहीं है। यही आर्मेचर है इसका। अभी इसको निकालेंगे, बाहर की तरफ खींचेंगे तो निकल जाएगा। और देखिए इसमें कार्बन है, जल गया हुआ है दोनों साइड का। और इसका एक प्लास्टिक भी टूटा हुआ है जिसमें कार्बन लगा हुआ रहता है, प्लास्टिक भी टूटा हुआ है। होता है क्या है, कभी कभी इसमें जो 2 स्क्रू होता है वो जाम हो गया रहता है, सीज कर जाता है तो नहीं खुलता है। कभी कभी स्क्रू टूट भी जाता है। तो स्क्रू टूटने के बाद क्या करना है वो भी आपको हम दिखाएंगे। होता है कि स्क्रू टूटने के बाद बहुत आदमी मिस्त्री घबराते हैं कि अब ये कैसे लगेगा, परंतु हमारा भी एक स्क्रू देख रहे हैं टूट गया है जहाँ पर माइनस वाला कार्बन लगता है। तो अभी हम एक जो एक्स्ट्रा स्क्रू है इस साइड, उसमें हम माइनस वाला कार्बन को कसेंगे और वापस ये काम करने लगेगा। अब देख रहे हैं कार्बन हम लगा लिए हैं, उस साइड के बजाय इस साइड टाइट कर लिए हैं इसको। अभी दोनों स्प्रिंग लगा करके कार्बन को फंसा लेंगे और इसका जो आर्मेचर इसको अच्छा तरीक़ा से हमने साफ़ कर लिया है स्रेस पेपर मार के। अब ये कंप्लीट हो गया है आर्मेचर। अभी इसको लगा रहे हैं। इसको लगाने वक्त सावधानी रखना है कि तार अंदर में चप ना जाए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ज़बरदस्ती प्रेस नहीं करना है, कार्बन को पुश करके ही प्रेस करना है, नहीं तो कार्बन भी आपका टूट सकता है लगाते वक्त। तो आपका सारा मेहनत बेकार हो जाएगा, कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। इसमें बहुत ही सावधानी बरतना पड़ता है। इसको अच्छा से हम बैठा लेंगे ताकि मुझे किसी तरह का परेशानी इसमें नहीं हो और दोबारा नहीं खोलना पड़े। तो बहुत ही बारीकी से इसको देख करके लगाना है। ये देखिए हमारा लग गया। अब रह गया इसका तार होता है, उसको हम देख लेंगे। ये बॉडी में तो अटैच नहीं होगा और आर्मेचर में अटैच तो नहीं हो रहा है। इसको बॉडी से भी बचाना है और आर्मेचर से भी बचाना है। तो ये लग गया। इसमें थोड़ा सा हम ग्रीस दे देंगे। जो बूस हमारा सूखा रहता है तो काफ़ी ज़्यादा साउंड करता है जब हम सेल्फ लेते हैं। तो ये ओरिंग रहता है, इसमें पानी अंदर नहीं जाने के लिए, लीकेज बंद करता है। इसके अंदर पानी उनी नहीं जाता जब भी हम गाड़ी वॉश करवाते हैं। तो ये पैकिंग रहता है। अभी इसको आराम से बैठा लेंगे इसमें और तीनों नट को टाइट कर लेंगे अच्छा से। नट हमारा लूज ना रहे, इस बात का भी ध्यान रखना है। तीनों नट को हम बारी बारी से टाइट कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके। एक नट को एक साइड टाइट करेंगे तो हो सकता है ये जाम भी हो जाएगा। तो अभी हम आराम से इसको टाइट कर लेते हैं बारी बारी से। देख रहे हैं इसमें 3 स्क्रू खोले थे और 3 ही स्क्रू लगा रहे हैं। अभी इसका स्क्रू हम टाइट कर रहे हैं और गाड़ी जब हमारा स्क्रू टाइट हो जाएगा तो इसको गाड़ी में लगाएंगे और लगा करके स्टार्ट करके देखते हैं। अभी इसमें किसी तरह का परेशानी नहीं है। आर्मेचर भी इसका ठीक था, सब कुछ अच्छा तरीक़ा से लग गया हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट हो गया हुआ है। तीनों नट को हम टाइट कर लेते हैं। देखिए हमारा नट टाइट हो गया। आपको इस तरह का काम अगर सीखना है, जानकारी चाहिए, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा। किसी तरह का कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हमारा ये सेल्फ घूम रहा है, इसमें दांत होता है तो हाथ से डायरेक्ट नहीं घुमा रहे हैं क्योंकि गिरने का चांस है। तो अब हमारा ये हो गया। इसको तार रहता है कि स्क्रू के मदद से इसको टाइट कर लेंगे जो लगा हुआ रहता है। अभी इसको हम गाड़ी में लगाएंगे। चलिए फटाफट से गाड़ी में इसको लगा लेते हैं। जिस तरह से निकाले थे
उसी तरह से वापस इसको फंसा लेंगे। इसमें किसी तरह का परेशानी नहीं होता है चैन फंसाने में। इसके लिए मैग्नेट को खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। देख रहे हैं, इस पर चैन डाल देंगे और अच्छा से चैन जब हमारा उसमें बैठ जाएगा तो हमारा सेल्फ ऑटोमेटिक जगह पकड़ लेता है। ये लग गया हुआ है। अभी हम आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे। ये हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। देखिए, चाबी ऑन किए, सेल्फ मारे,